मीडिया से बातचीत में मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि निगम चुनाव को लेकर सभी कार्यकर्ता और पार्टी के सभी लोग सभी वार्डों में प्रचार के लिए लगे हुए हैं। सभी 5 जिलों में बीजेपी की जीत होगी। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि निगम चुनावों में सभी मैदान छोड़कर भाग गए हैं। कांग्रेस और इनेलो ने अपना कोई उम्मीदवार नहीं उतारा है। भय के डर से करनाल में भी विपक्षी पार्टियों ने एक उम्मीदवार को समर्थन दे दिया है। देखिए, नगर निगम के चुनाव में सब कार्यकर्ता, सब पार्टी के सब लोग एक हर वार्ड के हिसाब से लग चुके हैं और बहुत अच्छी तैयारी के साथ मैदान में हैं और हमको विश्वास है कि पार्षदों में अधिकांश पार्षद हमारे जीतेंगे और मेयर की जीत भारतीय जनता पार्टी के मेयर की जीत होगी। बाकी मैदान में कुल मिलाकर के पार्टियों के नाते से तो मैदान छोड़ करके भाग चुके हैं। इनेलो ने कोई प्रत्याशी अपना खड़ा नहीं किया, कांग्रेस ने अपना प्रत्याशी खड़ा नहीं किया, लेकिन उनको इतना भय सता रहा है कि सब लोग उस भय के कारण से इकट्ठे होकर के और एक कैंडिडेट के साथ लगे हैं। लेकिन कुल मिलाकर के भारतीय जनता पार्टी के लिए प्लस पॉइंट ही मान के चलता हूं मैं कि हम लोगों ने अपने प्रत्याशी को सिंबल पर खड़ा किया है, बाकी लोग मैदान छोड़ के भागे हैं, जिसका फायदा बीजेपी को होगा। वहीं दुष्यंत चौटाला द्वारा नई पार्टी बनाए जाने पर मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि लोकतंत्र में पार्टियां बनती भी हैं, बिगड़ती भी हैं, लेकिन किस पार्टी को जनता का जन समर्थन होता है, विशेष उसका होता है।